Hello students, in this video we will discuss about polar form. Polar form, it is known as modulus argument form, modulus amplitude form and trigonometric form also. So first we will discuss procedure of this. Let us suppose a plus ib is a complex number. So it can be written a plus ib equal to r in bracket cos theta plus I sin theta. Let us suppose it is your first equation. Now on equating both sides, r cos theta equal to a, real part equal to real part and imaginary with imaginary. So r cos theta equal to a, it is your real part, and r sin theta equal to b. So let us consider it is your equation second. Now on squaring both sides, r cos theta it will be r square cos square theta equal to a square, and this r square sin square theta equal to b square. Now on adding, so it will be r square will be common in bracket cos square theta plus sin square theta equal to a square plus b square. And you know that cos square theta plus sin square theta equal to 1. It is your trigonometric identities. तो इसे आप जानते हैं कि cos square theta plus sin square theta equal to 1. That's why it will be converted into r square equal to a square plus b square. Or you can say r equal to under root a square plus b square. It will be value for r. It is known as modulus. तो r जो आया है ये आपका modulus है. It will be always positive. Plus minus sign mark नहीं करते. Modulus always will be positive. That's why you will take only positive sign. So r equal to under root a square plus b square. It is your modulus and value of r put in equation second. It is your second equation. So value of r you will put here. R replaced by under root a square plus b square cos theta equal to a, or cos theta equal to a upon under root a square plus b square. Similarly, value of sin theta you will get from equation second, sin theta equal to b upon under root a square plus b square. After calculating sin theta and cos theta, first you will find alpha. और अल्फा फ्रॉम द टेबल, अल्फा कहां से कैलकुलेट करेंगे आप? टेबल से. जो यहां पे साइन और कोस की वैल्यू आई है विदाउट सीइंग साइन, अगर माइनस है उसे बिना देखे न्यूमेरिकल वैल्यू लेके केवल पॉजिटिव वैल्यूज कंसीडर करके टेबल से आप वैल्यू निकालेंगे अल्फा. टेबल से मतलब 0 से 90 के बीच में आप साइन की निकाल लो या कोस की, दोनों सेम आएगी. तो अल्फा फ्रॉम टेबल 0 से 90 के बीच में आप विदाउट कंसीडरिंग साइन, यहां माइनस है तो माइनस नहीं लेंगे, केवल न्यूमेरिकल वैल्यू के बेस पे आप इसको कंसीडर करेंगे टेबल से. ये अल्फा की वैल्यू आ गई. आफ्टर दैट यू हैव टू फाइंड वैल्यू ऑफ थीटा. थीटा की वैल्यू कैसे निकालेंगे? ऑन द बेसिस ऑफ क्वाड्रेंट, यू नो फोर क्वाड्रेंट्स, फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ. फर्स्ट क्वाड्रेंट आप जानते हो 0 से 90 डिग्री के बीच में लाई करता है. फर्स्ट क्वाड्रेंट 0 डिग्री टू 90 डिग्री. सेकंड क्वाड्रेंट इट विल बी योर 90 टू 180 डिग्री. एंड थर्ड क्वाड्रेंट इट विल बी 180 डिग्री टू 270 degree, and fourth quadrant it will be 270 degree to 360 degree. अब यहाँ पे हमें you have to consider only sine and cos trigonometric. In first quadrant all trigonometric ratios will be positive. All positive है, that's why sine and cos obviously will be positive. In second quadrant sine positive, cos negative. Second quadrant में sine and reciprocal of sine that will be cosec theta. Sine theta and cosec theta positive होते हैं. Other four trigonometric ratios negative होते हैं. लेकिन यहाँ पे हमें we have to discuss only sine and cos. So sine positive और cos negative in second quadrant. In third quadrant sine and cos both will be negative. Tan और cot positive होते हैं. But हम यहाँ sine और cos ही consider करेंगे. Sine and cos both are negative. In fourth quadrant sine negative and cos positive. So when both are positive, so your theta will be same as alpha. Theta की value वही आएगी जो alpha की table से निकाली आपने. Theta and alpha both will be same. अगर आपका sin positive cos negative है तो it will be in second quadrant, and second quadrant theta will be pi minus alpha. तो यहाँ पे आप theta की जो value निकालेंगे वो pi minus alpha करेंगे. Alpha जो table से आई है pi में से उसको minus कर देंगे तो theta आपका calculate हो जाएगा. If sin and cos both are negative, अगर ये दोनों negative हैं, तो it means third quadrant, और third quadrant में जो theta calculate करेंगे, वो alpha minus pi हो जाएगा. देखो, theta second में pi minus alpha, इसमें minus लगा दो, तो alpha minus pi हो जाएगा इसका opposite. अगर sin negative, cos positive है, it will be in fourth quadrant, and fourth quadrant में theta equal to minus alpha. First का opposite, first में theta equal to alpha था आपका, यहाँ पे theta equal to minus alpha आ जाएगा. तो इस तरह से ऑन द बेसिस ऑफ क्वाड्रेंट यू विल कैलकुलेट योर थीटा. जब हमें थीटा की वैल्यू मिल जाएगी, आर तो हम पहले ही निकाल चुके हैं मॉडुलस, और थीटा मिल जाएगी, आर और थीटा की वैल्यू इक्वेशन फर्स्ट में पुट कर देंगे
इक्वेशन फर्स्ट में, तो यहाँ से आपको पोलर फॉर्म मिल जाएगी, पोलर फॉर्म या मॉडुलस आर्गुमेंट फॉर्म कह सकते हैं, मॉडुलस एम्पलीट्यूड या ट्रिग्नोमेट्रिक फॉर्म, तो ये चारों नाम एक ही है। प्रोसीजर आपकी सेम रहेगी, कुछ भी पूछा जाए आपको, मोस्ट पॉपुलर नेम तो पोलर फॉर्म है, कभी कभी मॉडुलस आर्गुमेंट या मॉडुलस एम्पलीट्यूड भी पूछ लिया जाता है, और इट इज नोन एज आल्सो ट्रिग्नोमेट्रिक फॉर्म। ये आपका प्रोसीजर था। अब हम एक क्वेश्चन लेते हैं, कम टू द क्वेश्चन। ये क्वेश्चन है एक्सप्रेस 1-i, ये आपका कॉम्प्लेक्स नंबर दिया हुआ है 1-i, एक्सप्रेस 1-i इन द पोलर फॉर्म। तो हम इसको क्या करेंगे, 1-i = r(cos θ sin θ), जैसे आपका प्रोसेस थी सेम, इसको हम इस फॉर्म के इक्वल रखेंगे, सिर्फ फर्स्ट इक्वेशन कंसीडर करेंगे। नाउ ऑन इक्वेटिंग बोथ साइड, दोनों साइड इक्वेटिंग करेंगे, रियल पार्ट को रियल से, इमेजिनरी को इमेजिनरी से। यहाँ से जब ब्रैकेट रिमूव करेंगे r cos थीटा आएगा, रियल पार्ट है, इधर रियल पार्ट 1 है, सो r cos थीटा इक्वल टू 1। फिर r के अंदर करेंगे r sin थीटा, इमेजिनरी पार्ट, i नहीं लेंगे, i वाले के i से कंपेयर करना है हमें, इक्वेटिंग द कोफिशिएंट, सो r sin थीटा इक्वल टू -1 आ जाएगा। ये आपकी सेकंड इक्वेशन हो गई। ऑन स्क्वायरिंग एंड एडिंग, दोनों का स्क्वायर करके एड कर लेते हैं, तो ये हो जाएगा r स्क्वायर cos स्क्वायर थीटा इक्वल टू 1 का स्क्वायर 1, r स्क्वायर साइन स्क्वायर थीटा इक्वल टू, ये -1 है, -1 का स्क्वायर +1 ही आएगा 1। अब इनको ऐड कर लिया, r स्क्वायर कॉमन आ जाएगा, इन ब्रैकेट cos स्क्वायर थीटा +sin स्क्वायर थीटा इक्वल टू 1+1 2 आ गया, और यू नो वेरी वेल cos स्क्वायर थीटा +sin स्क्वायर थीटा इक्वल टू 1, दैट्स व्हाई इट विल बी r स्क्वायर इक्वल टू 2, और जब आप निकालेंगे स्क्वायर रूट हो जाएगा r इक्वल टू √2। अब r की वैल्यू, r क्या है, ये मॉडुलस ऑलवेज विल बी पॉजिटिव, r equal to root 2 you will put in equation second, second में put कर देंगे हम r की value, तो r equal to root 2 है, तो यहाँ पे हो जाएगा r को replace किया root 2 से, root 2 cos theta equal to 1 और cos theta equal to 1 upon root 2, same way sin theta equal to -1 upon root 2, cos और sin की value calculate हो गई, हमें alpha calculate करना है, और alpha कहाँ से calculate करते हैं, from table, मैंने बताया था without seeing साइन, माइनस देखे बिना केवल न्यूमेरिकल वैल्यू, आप साइन से कर लो या कोस से, दोनों से सेम आएगा, 1/√2, साइन की टेबल में 1/√2 ये वैल्यू किसकी होती है, π/4 की, 45 डिग्री होता है, इन रेडियन इट विल बी π/4, आप कोस से भी ले सकते हो, कोस भी सेम ही आएगा यहाँ पे π/4, तो अल्फा तो टेबल से मिल गया हमें, अल्फा इक्वल टू π/4, ये अल्फा की वैल्यू आई है टेबल से, लेकिन हमें कैलकुलेट क्या करना है, थीटा। अब देखो यहाँ पे क्या है, साइन नेगेटिव है और कोस पॉजिटिव, साइन नेगेटिव कोस पॉजिटिव कौन से क्वाड्रेंट में लाई करता है, फोर्थ क्वाड्रेंट में, साइन नेगेटिव कोस पॉजिटिव फोर्थ क्वाड्रेंट में लाई करता है, हमने पढ़े थे चारों क्वाड्रेंट, तो उसकी के बेस पे साइन नेगेटिव कोस पॉजिटिव लाइज इन फोर्थ क्वाड्रेंट, और फोर्थ क्वाड्रेंट में थीटा क्या होता है, थीटा इक्वल टू -α, अल्फा आपने कैलकुलेट किया ऑन द बेसिस ऑफ टेबल π/4, सो थीटा विल बी -π/4। अब आपको थीटा मिल गया -π/4, r इक्वल टू √2, वैल्यू ऑफ r एंड थीटा पुट इन इक्वेशन फर्स्ट, फर्स्ट इक्वेशन में पुट कर दो r और थीटा की वैल्यू, आपकी पोलर फॉर्म आ जाएगी, तो ये हुआ 1-i = √2, cos थीटा विल बी रिप्लेस बाय -π/4 + i sin -π/4, और cos माइनस थीटा cos थीटा ही होता है, cos में माइनस का कोई फर्क नहीं पड़ता, cos माइनस थीटा cos थीटा ही होता है, तो ये हो गया cos π/4, लेकिन sin माइनस थीटा माइनस बाहर आ जाता है, माइनस साइन थीटा, दैट्स व्हाई इट विल बी -i sin π/4, तो ये आपका फाइनल आंसर आ गया, 1-i = √2 इन ब्रैकेट cos π/4 -i sin π/4, ये पोलर फॉर्म हो गई, इसे पोलर फॉर्म के या मॉडुलस आर्गुमेंट या मॉडुलस एम्पलीट्यूड या ट्रिग्नोमेट्रिक फॉर्म, ये आपका फाइनल आंसर आ गया। अनदर एग्जांपल लेते हैं, अब की बार दिया -1 -√-3, इसको पोलर फॉर्म में कन्वर्ट करना है। अब देखो यहाँ पे -1 -√-3 i नहीं दिया हुआ है, जबकि कॉम्प्लेक्स नंबर किस फॉर्म में होता है, a+ib की, लेकिन यहाँ पे रूट में माइनस दे दिया गया है, तो यहाँ से आपका i निकल जाएगा, कैसे, √-3 कैन बी रिटन √-1 × √3, और √-1 ये क्या होता है, i की वैल्यू होती है आयोटा, तो ये √3 में कन्वर्ट हो जाएगा, दैट्स व्हाई इट विल बी -1 -√3i, तो यहाँ पे रूट में नेगेटिव था, ये आई में कन्वर्ट हो गया, अब ये कॉम्प्लेक्स नंबर बन गया आपका, नाउ सेम प्रोसेस, इक्वल टू आर ब्रैकेट कोस थीटा प्लस आई साइन थीटा, ऑन इक्वेटिंग बोथ साइड, रियल को रियल से, इमेजिनरी को इमेजिनरी से, आर कोस थीटा -1 आ गया, आर साइन थीटा -√3 आ गया, फिर ऑन स्क्वायरिंग एंड एडिंग वही एड करेंगे, आर स्क्वायर कोस स्क्वायर थीटा इक्वल टू 1 हो जाएगा, आर स्क्वायर साइन स्क्वायर थीटा इक्वल टू 3 आ जाएगा, -√3 का स्क्वायर 3,
ऐड करेंगे कॉमन लेंगे आर स्क्वायर ब्रेकेट में कोस स्क्वायर थीटा प्लस साइन स्क्वायर थीटा वन होता है, तो यहाँ से आपको आर स्क्वायर फोर मिल गया और आर की वैल्यू टू आ गई। वैल्यू ऑफ आर फिर पुट करेंगे यहाँ पे आर कोस थीटा और आर साइन थीटा में, तो कोस थीटा मिल गया आपको माइनस वन बाई टू साइन थीटा माइनस रूट थ्री अपॉन टू। अब इसके बाद हम अल्फा की वैल्यू निकालेंगे टेबल से। मैंने बताया था बिना साइन देखे, माइनस साइन नहीं कंसिडर करना जब हम अल्फा की वैल्यू निकालते हैं टेबल से। तो वन बाई टू कोस का ले लो या साइन का, साइन रूट थ्री अपॉन टू क्या होता है साइन सिक्सटी, साइन सिक्सटी क्या होता है पाई बाई थ्री, अल्फा मिल गया पाई बाई थ्री। अब यहाँ पे दोनों नेगेटिव है तो ये कौन से क्वाड्रेंट में आ गए, थर्ड क्वाड्रेंट में, और थर्ड क्वाड्रेंट में थीटा क्या होते हैं थीटा इक्वल टू अल्फा माइनस पाई, थर्ड क्वाड्रेंट में थीटा इक्वल टू अल्फा माइनस पाई, अल्फा आया पाई बाई थ्री, पाई बाई थ्री माइनस पाई एलसीएम लेंगे थ्री वन जै थ्री, तो पाई माइनस थ्री पाई माइनस टू पाई बाई थ्री आ गया। हमें आर भी मिल गया मॉडुलस टू है, थीटा आपका माइनस टू पाई बाई थ्री है, स्टैंडर्ड फॉर्म में पुट करेंगे तो माइनस वन माइनस रूट थ्री आई इक्वल टू टू इन ब्रेकेट कोस माइनस टू पाई बाई थ्री प्लस आई साइन माइनस टू पाई बाई थ्री। कोस में नेगेटिव का कोई फर्क नहीं पड़ता सो इट विल बी कोस टू पाई बाई थ्री, साइन में जो माइनस थीटा माइनस होता है वो बाहर आ जाता है माइनस आई साइन टू पाई बाई थ्री, तो ये आपकी पोलर फॉर्म आ गई। तो इस तरह से आप ये सेम प्रोसेस फॉलो करना है, आपको बस थीटा की वैल्यू निकालने में ध्यान रखना है कि अकॉर्डिंग टू क्वाड्रेंट आपको थीटा कैलकुलेट करना है। थैंक यू।